हेलो फ्रेंड्स, आज आसूस के गेमिंग लैपटॉप में अपन रैम अपग्रेड करेंगे। अपन लैपटॉप में इजीली रैम अपग्रेड कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी कंपनी का हो। सबसे पहले पीछे के सारे स्क्रू अपन खोल लेंगे। अब इसके बेस के लॉक ओपन करेंगे। मदरबोर्ड पे 2 स्लॉट होते हैं रैम के। अब इसमें एक स्लॉट में तो रैम है, दूसरे में अपन लगाएंगे। इसमें ऑलरेडी 8 GB है, 8 GB और अपग्रेड कर रहे हैं अपन, जिससे इसमें टोटल 16 GB रैम हो जाएगी। गेमिंग वगैरह करने में फास्ट रहेगा ये। अब एक बार अपन चालू करके देख लेते हैं कि प्रॉपर लग गई क्या। अगर प्रॉपर नहीं लगेगी तो लैपटॉप में डिस्प्ले नहीं आएगा। ये डिस्प्ले आ गया, रैम प्रॉपर इंस्टॉल हो गई। अब अपन इसको वापस पैक कर देंगे। जो लॉक ओपन किए थे वो प्रॉपर ऐसे टाइट करने हैं, फिर स्क्रू लगाने हैं। इस तरह अपन लैपटॉप में इजीली रैम अपग्रेड कर सकते हैं और उससे उसकी परफॉर्मेंस फास्ट होती है। डन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब